अगर मैं इस फ्रिज को कुछ इस तरीके से खोल देता हूँ तो क्या ये रूम एसी की तरह ठंडा हो जाएगा? आपको अब लग रहा होगा कि इससे ठंडी हवा निकलेगी, पर रियलिटी में रूम और गर्म हो जाता है। दोस्तों, फ्रिज सिर्फ उसके एरिया को ठंडा करता है और जो उस एरिया की हीट रहती है वो कंप्रेसर में चले जाती है जो उसके पीछे लगा होता है। ये देखो, ये हिस्से से निकलती है अपनी खतरनाक हीट। तो अगर अपन फ्रिज के डोर को खुला भी छोड़ दें तो उससे रूम ठंडा नहीं होगा, उससे और गर्म हो जाएगा। जितनी मेहनत कंप्रेसर को करनी पड़ेगी वो उतना ही गर्म होगा और वो पूरी गर्मी उसी रूम में रहेगी। तो दोस्तों, अगर आपको रूम को ठंडा करना है ना तो आपको फ्रिज नहीं, आपको एसी चाहिए। और मैं तो अपने भाई फ़ैन ऑन कर लिया है।